हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। आप सभी को नमस्कार। फ्रेंड्स, ये इवनिंग के 5 बज चुके हैं और चाय की फरमाइश हो रही है। और आज चूँकि संडे है तो संडे थोड़ा सा रिलैक्स भरा होता है। आजकल तो सारे दिन संडे ही लगते हैं, लेकिन फिर भी तो ऑनलाइन क्लास वगैरह बंद रहती है। तो अभी फरमाइश हुई है कि चाय के साथ कुछ स्नैक्स बनाने का। तो देखिए, चलिए हमारे साथ किचन में और देखिए मैं क्या बनाती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं आ गई हूँ किचन में और आज मैं इवनिंग स्नैक्स में ये साबूदाना का बड़ा बनाने जा रही हूँ। तो ये साबूदाना जो है, ये मैं करीब 6-7 घंटे के लिए इसे सो करके रख दी थी। उसके बाद छन्नी में छान के रखी ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। तो ये एकदम परफेक्ट। अब ये इसी कटोरी से ये 1 कटोरी ये साबूदाना था, तो मैं इससे 3 गुना ज़्यादा आलू लूँगी। तो ये ग्रेट की हुई, बॉयल करके ग्रेट की हुई आलू है, जिससे हम इससे 3 कटोरी लें, यानी 1 कटोरी साबूदाना और 3 कटोरी ये आलू जाए। ये मूंगफली के दाने हैं जिसको मैं ग्राइंड कर ली हूँ। इसमें छोटा छोटा टुकड़ा भी है, तो इसको मैं इसमें ऐड करूँगी। ये भी 1 कटोरी है। अब इसमें ये हरी मिर्ची और अदरक का टुकड़ा है। जितना आपको खाना है उस हिसाब से काली मिर्च, नमक, थोड़ी सी चीनी भी, ये थोड़ी सी चाट मसाले और ये खड़ा जीरा 1 चम्मच। अब इसे हम हाथों से जल्दी से बाइंड करूँगी। अभी ये मिक्स हो गए हैं, तो ये थोड़ी सी मैं ऑयल लूँगी और इसमें प्लेट में इसको, ताकि इसमें चिपके नहीं, और हाथों पे थोड़ी सी तेल लगाकर इसका हम छोटा छोटा बड़ा बनाएंगे। तो इस तरह हमारे बड़े बन चुके हैं। और इसमें मेरे पास धनिया पत्ती नहीं थी, नहीं तो धनिया पत्ती भी ऐड करेंगे। और एक टिप्स यहाँ पर मैं देना चाहूँगी कि इसमें नमक मिलाकर इसको छोड़े नहीं तो ये पानी छोड़ देता है। तो जब भी हमें बड़े बनाने हैं, जस्ट उसी समय नमक डालें। अब हम चलते हैं इसको फ्राई करने। तो फ्रेंड्स, मैं आ गई हूँ गैस के पास और ये मेरे ऑयल डाल दिए थे। तो ये जितना चाहिए हमें गरम हो गया है। अब इसमें हम एक एक करके ये बड़े को ऐड करेंगे और इसे हम डीप फ्राई नहीं करेंगे। इसे हम उलट पलट के इसी में तल लेंगे। ये हमारे साबूदाने के बड़े बिल्कुल तैयार हैं। अब मैं कॉफ़ी बना लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मेरा साबूदाना के बड़े, और आज कॉफ़ी पीने का मन था तो ये कॉफ़ी तैयार हो गए हैं। अब हम जाते हैं इसको एंजॉय करने।